हरे कृष्णा दोस्तों, राधे राधे। मैं कुसुम भारद्वाज हरे कृष्णा चैनल पर आपका स्वागत करती हूं। और फ्रेंड, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूं आप अच्छे होंगे। तो फ्रेंड, मैं आज आपको एक बहुत ही अच्छी चाय बताऊंगी जिसे पीकर, अब जैसे ये मौसम बदल रहा है ना, मौसम बदलता है तो हमें या हमारे बच्चों को ये जुकाम की, बुखार की, ये बहुत सारी समस्याएं हो जाती हैं। ठीक है, तो डॉक्टरों की दुकानों पर भी इस समय भीड़ लगी रहती है। तो फ्रेंड, क्या करें? डॉक्टर के पास तो जाएं, मैं यूँ नहीं कहूँगी कि आप डॉक्टर के पास ना जाएं, लेकिन दवाई जो है, आप सभी समझदार हैं, सबको पता होता है कि दवाई जो है हमें कम से कम ही खानी चाहिए। पहले जो है हमें अपने घर की रेमेडी ही इस्तेमाल करनी चाहिए। तो आप क्या करें, आज मेरी भी तबीयत थोड़ी ख़राब है 2-3 दिन से, तो मैं अपने लिए भी ये बनाने वाली थी। तो ये है एक चाय जो मैं आपके बना के दिखाऊंगी। चाय से ही सारी बीमारी से, गले में दर्द, जुखाम तो हमें बहुत ही ज़्यादा परेशान करता है फ्रेंड, आपको तो सबको पता ही होगा। जुखाम, इतनी कोई बीमारी हमें दिक्कत नहीं देती जितनी कि जुखाम देता है, और वो जल्दी से जाता भी नहीं है। तो आज मैं आपको बताने वाली, और उसमें मैं एक बताऊंगी, जो चाय मैं आपको स्पेशल बताऊंगी, उसे बस आपको क्या करना है, अगर किसी को फीवर है या खांसी है या जुखाम है या गले में जैसे पेन होता है, तो मैं उस सब चीज़ों की आपको एक चाय में ही सब चीज़ें आपको मिल जाएंगी। तो फ्रेंड, चलती हूँ मैं अपनी वीडियो की तरफ। तो फ्रेंड, अब मैं आ गई हूँ अपने किचन में और मैं आपको दिखाऊंगी। ये देखिए, ये है चाय का मसाला जिसमें मैं डालूंगी। ये मैं इसको क्या करती हूँ, मैं आपको भी बताती हूँ। पहले मैं आपको ये बता देती हूँ। ये है सौंठ, पिसी हुई जो सौंठ होती है, इसे आप अगर डालना चाहें तो डाल सकते हैं, और अगर नहीं डालना चाहें तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। आप इसकी जगह अदरक भी ले सकते हैं, जिंजर जिसको बोलते हैं, वो भी ले सकते हैं। तो और मैंने ये लिए हैं, ये 2 तेज़पात, 2 पत्ते तेज़पात के, और ये मैंने लिए काली मिर्च, थोड़ी सी लिए 5-10 ग्राम बस। क्योंकि फ्रेंड, मैं क्या करती हूँ, इसको जो बना के मैं ज़्यादा नहीं रखती हूँ। मैं क्या करती हूँ, ज़्यादा बनाने से जो है इसकी खुशबू, और जो इसकी खुशबू होती है और जो इसका टेस्ट होता है, वो ज़्यादा दिन रखने से वो ख़राब हो जाता है, उसका उड़ जाता है वो। तो इसलिए मैं क्या करती हूँ, थोड़ा बना के रखती हूँ, और जब वो ख़त्म हो जाता है तो फिर मैं दोबारा से बना लेती हूँ। इसे बनाने में कोई दिक्कत नहीं होती है। तो ये ले ली मैंने काली मिर्च, 10 ग्राम के करीब काली मिर्च ले ली, और ये इलायची ले लिया मैंने। ये मैंने ले लिए हैं, हाँ, 12-13 इलायचियाँ ले ली मैंने, हरी वाली इलायची ले ली है। ये देखिए, ये मैंने ले लिए सौंफ, ये मैंने ले लिए काली इलायची, और ये मैंने ले लिए लौंग भी मैंने 10-15 ले लिए हैं, और ये फूल वाली होनी चाहिए। और ये मैंने ले लिया दालचीनी के टुकड़े 4-5। ये दो तो छोटे छोटे ही हैं, ये तो बिल्कुल छोटे छोटे हैं, और ये 2 हैं, मतलब 4-5 आप ले लीजिए। बस इतना ही आपको लेना है। और क्या करें, इसको आप करें, इसको आप सबको, मैं इसको बिल्कुल भी रोस्ट नहीं करूँगी। जैसे कढ़ाई में रोस्ट कर लेते हैं, मैं उसको भी बिल्कुल भी रोस्ट नहीं करूँगी। मैं इसको क्या करूँगी, मैं इसको मिक्सी में पीस के रख लूँगी, बना के रख लूँगी, और जब भी मुझे ज़रूरत होगी तो मैं डाल लूँगी। बस आप इसको क्या करें, धूप में सुखा लें। इसको कढ़ाई में बिल्कुल भी रोस्ट ना करें, और इसको धूप में सुखा लें। और अभी मैं इसको आपको बना के दिखाती हूँ। ठीक है फ्रेंड, तो ये मेरी कितनी चीज़ें, 1 2 3 4 5 6 7 चीज़ें हैं, ये देखिए। तो मैं अभी आपको बना के दिखाती हूँ ये, तो मेरे साथ बने रहिए वीडियो में। तो हम क्या करेंगे, अभी जो ये काली वाली जो इलायची है, इसको हम क्या करेंगे, इसके जो अंदर के बीज हम निकाल लेंगे। अंदर के बीज अभी मैं आपको निकाल कर दिखाती हूँ। तो अब मैं क्या करूँगी, मैंने ले लिया ये मिक्सी जार छोटा वाला, ये मैंने ले लिया मिक्सी जार, इसको लगा लिया मिक्सी के अंदर। अब ये डाल देंगे हम इसमें लौंग, ये डाल देंगे तेज पत्ता। ये देखिए फ्रेंड, ये लौंग डाल दी, तेज पत्ता डाल दिया। ये मैंने साफ़ करके रखी हुई है। और फ्रेंड, ये मैं बिल्कुल भी इनको कभी भी ज़्यादा बना के नहीं रखती हूँ, क्योंकि जो है इसकी जो टेस्ट होता है और जो स्वाद होता है ना, और जो इसके अंदर खुशबू होती है, वो सारी ख़राब हो जाती है। तो मैं क्या करती हूँ, 10 दिन का, 1 हफ्ते का बना के बस रख लेती हूँ, या 4-5 दिन का बना के रख लेती हूँ।
और जब ये ख़त्म हो जाता है फिर मैं क्या करती हूँ, मैं दोबारा से बना लेती हूँ। और ये देखिए इलायची के मैंने बीज निकाल लिए हैं। ये देखिए ये छिलके हैं, इसको हम मसाले में किसी में भी यूज़ कर लेंगे। जैसे हम अपनी सब्जी बनाते हैं या चावल बनाते हैं, हम राइस बनाते हैं, ये छिलके हम उसमें भी यूज़ कर सकते हैं, तो उससे खुशबू बहुत अच्छी आती है। तो इसके दाने हम इसमें डाल देंगे और इसको हम क्या करेंगे, मैं इसको रोस्ट बिल्कुल भी नहीं करूँगी, सिर्फ मैं इसको ऐसे ही पीसूँगी बिना रोस्ट किए। मैंने इसको धूप में सुखा रखा है। बस आप क्या करें फ्रेंड, इसको धूप में थोड़ी सी धूप लगा लें ताकि ये अच्छे से पिस जाएँ, करारे हो जाएँ तो अच्छे से पिस जाएँ। तो अब मैं क्या करूँगी, ये देखिए इसका मैंने एक फाइन ये देखिए ये मैंने इसका एक फाइन पाउडर बना लिया है। ठीक है फ्रेंड, और इसमें से अब भी बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। और इसको जो है आपको ज़्यादा यूज़ नहीं, ये देखिए ये वो हो गया बन के तैयार। बस इतना ही फाइन करना है हमको। ये देखिए बस मैं ये इसको इतना ही बनाकर रखती हूँ, हमेशा ज़्यादा नहीं बनाती हूँ, तो इसकी खुशबू बरकरार रहती है। तो मैं इसी तरह थोड़ा थोड़ा बना कर रखती हूँ। जब ये ख़त्म, और इतना बनाकर आप रखेंगे तो ये काफ़ी दिन तक चलता है। इतना ही, ज़रूरी नहीं है कि आप महीने का या 2 महीने का बना कर रख लो, नहीं, आप बस थोड़ा सा इतना बना कर रखेंगे, ये भी आपका आराम से 10-15 दिन आराम से चल जाएगा। अगर आप चाय पीते हैं तो, और अगर आप कभी कभी चाय पीते हैं, आपके घर में चाय नहीं पी जाती है, तो आप ये काफ़ी दिन चलता है। इसको एक कंटेनर में आप भर के रख लीजिए। ठीक है, तो अब मैं बनाती हूँ, चाय बनाकर आपको दिखाती हूँ। ये देखिए अब मैं आपको बनाकर दिखाती हूँ चाय। ठीक है, अगर आप 1 कप चाय बना रहे हैं तो ये वैसे एक तरह से दवाई है, तो ज़्यादा तो पी नहीं जाएगी, सिर्फ दवाई के रूप में ही थोड़ी सी पी जाएगी। तो क्या करें, ये आप ले लें आधा गिलास पानी। ये मैंने लिया है बस इतना, आधा गिलास से थोड़ा सा ज़्यादा। और हम इसको डाल देंगे इसमें फ्राई पैन में, और गैस को कर देंगे हम ऑन। और मैं जुकाम के लिए तो आपको एक बहुत ही अच्छी चीज़ बताऊंगी, तो आप मेरे साथ वीडियो में बने रहिए। मैं इसी चाय में आपको डालकर दिखाऊंगी, तो आप मेरी वीडियो में बने रहिएगा। मैं क्या दिखाती हूँ, मेरे को जब भी जुकाम होता है या मेरे घर में किसी को भी जुकाम होता है, तो मैं इस तरह की चाय बनाकर और उसमें वो वाली रेमेडी डालती हूँ। यकीन मानिए आपका जो जुकाम है 2 दिन के अंदर ही गायब हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड, तो ये बनाना शुरू करते हैं। ये मैंने सौंठ इसके अंदर नहीं डाली है, क्योंकि फ्रेंड आपको एक बात बता दूं, ये जो सौंठ होती है ना, ये जेंट्स के लिए हानिकारक होती है। ये जो जेंट्स के लिए जो है हानिकारक होती है, तो कभी भी इसको इस मसाले में नहीं मिला के रखना चाहिए। ठीक है फ्रेंड, हमेशा आपको उनको अदरक तो आप दे सकते हो, इसीलिए मैंने ये इसमें नहीं मिलाई। मैं इसको सौंठ को इसके अंदर नहीं मिलाती हूँ, क्योंकि ये जेंट्स के लिए नुकसानदायक होती है। ठीक है, इसकी जगह आप ताज़ा अदरक यूज़ कीजिए, या फिर जो हल्दी वाली अदरक आती है आप इसको वो यूज़ कीजिए, वो बहुत अच्छी होती है। तो अब क्या करेंगे, ये जो मैंने कल खांसी की दवाई बताई थी ना आपको अपनी कल वाली वीडियो में, तो ये वही अदरक है, आज मैं इसको ही यूज़ करूँगी। ये मैंने फ्रिज में रख दी थी, मैंने आपसे कहा था ना कि ये वेस्ट नहीं है, इसे आप चाय में किसी भी चीज़ में यूज़ कर सकते हैं। तो मैं क्या करूँगी, इसको डाल दूँगी इसके अंदर अदरक को। और फ्रेंड आप यकीन मानिए, ये चाय पियोगे आपकी बहुत सारी बीमारियां, खांसी, जुकाम, गले में दर्द, बदन में जैसे दर्द होता है, या आपको फीवर है थोड़ा सा, तो आप क्या करें, इस चाय को बनाकर और आप 5-10 मिनट के लिए मतलब अपने आप को कवर करके ढक के किसी भी चादर से या किसी से भी आप सो जाएंगे। और इसे पी के जब आपको पसीना आएगा तो आपकी सारी थकान सब कुछ आपकी दूर हो जाएगी, आपको बहुत ही ज़्यादा रिलीफ मिलेगा। ठीक है फ्रेंड, तो अब मैंने इसमें डाल दिया अदरक, और इसमें हम डाल देंगे चाय पत्ती 1 चम्मच, और हम इसमें डाल देंगे ये आधा चम्मच चीनी बस। और इसको हम उबालेंगे, इसको हम इतना उबालेंगे कि ये आधा हो जाए। इसको हम इतना उबालेंगे कि ये पानी आधा हो जाए, इतना उबालेंगे इसको। और इसको कर देंगे मीडियम लो फ्लेम पे, ज़्यादा तेज़ पे नहीं रखेंगे, मीडियम लो फ्लेम पे इसको रखेंगे,
ताकि ये अच्छे से उबल जाए। अभी मैं आपको एक सीक्रेट बताऊंगी जुकाम के लिए, मैं इसमें क्या डाल के पीती हूँ। मैं उसको यूज़ करती हूँ, अपने बच्चों को भी देती हूँ। और ये जो चीज़ आती है ना फ्रेंड, ये कोरोना काल में, जो कोरोना काल आया था उसमें ये बहुत ही फ़ायदेमंद चीज़ थी। तब तो मैं वीडियो नहीं बनाती थी, मुझे पता नहीं था, तो इसलिए मैं किसी को बता नहीं पाई। लेकिन मैंने जिनको भी बताया उनको बहुत ही फ़ायदा होता था, क्योंकि आपको तो जानते ही हो कि कोरोना काल में कितनी जो परेशानियां हो गई थी, दवाइयाँ भी नहीं मिलती थी, तो ये उसके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद थी। मैंने जो अपने घर में यही चाय बना के अपने परिवार को पिलाई थी, तो हम लोग इसी से ही सही रहे थे। हमने कोई दवाई वगैरह कुछ नहीं खाई थी, बस मैंने ये बना के रख लिया था। और हाँ, आप इसमें, आज तो संडे है तो मैं तुलसी के पत्ते नहीं तोड़ रही हूँ, आप इसके अंदर 4 या 5 तुलसी के पत्ते भी डाल लें। मैं नहीं डाल रही हूँ क्योंकि आज संडे है तो मैं तुलसी के पत्ते नहीं तोड़ती हूँ। आप इसमें तुलसी के पत्ते भी ज़रूर डालें। और ये अभी उबल कर हो जाएगी ठंडी। ये देखिए, इसको अच्छे से हम उबाल लेंगे। बस हमने इसको इतना रखना है कि जैसे हमने इतना पानी लिया था, आधे से थोड़ा ज़्यादा, तो ये आधे से भी कम हो जाए, इतना उबाल लेंगे हम इसको। तुलसी के पत्ते अभी मैं तोड़ नहीं रही हूँ। आपको अगर कभी याद ना रहे तो कुछ, जैसे आप भूल जाएं तो क्या करें, मेरी वीडियो को निकाल के आप देख सकते हैं। तो उसमें मैंने तुलसी के पत्ते भी डाले हैं, क्योंकि तुलसी जो है हमारे सभी के घरों में पाई जाती है, और उसके पत्ते तो हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छे होते हैं। ठीक है फ्रेंड, और इसमें क्या करेंगे हम, ये बस इतना सा डालेंगे, ज़्यादा नहीं डालेंगे, बस इतना, यही काफ़ी होता है। बस इतना सा ये मसाला डालेंगे इसमें ऐसे। और अभी एक मैं सीक्रेट बताऊंगी आपको, आप मेरी वीडियो में बने रहिए। मैं क्या डालती हूँ इसके अंदर, इसको मैं अब रख दूँगी एक कंटेनर में भर के, और जब भी हमें ज़रूरत होगी, क्योंकि अब तो फ्रेंड मौसम भी ऐसा ही हो रहा है, सबकी तबीयत ख़राब हो रही है। मेरी भी आज तबीयत ख़राब है, मुझे भी गले में दर्द और ये सब चीज़ हो रही, तो इसलिए मैं ये चाय बना रही थी अपने लिए। तो अब मैं यही पीऊँगी, तो इसी से मुझे रिलीफ मिलेगा। और इसमें फ्रेंड आप क्या करें, नमक जो होता है ना, गले के लिए जो है नमक बहुत अच्छा होता है। आप इसमें क्या करें, इतना सा, बस 1 चुटकी 2 चुटकी इतना सा नमक डाल लें इसमें। ये जो है गले में जैसे खराश हो जाती है, गले में खराश हो जाती है हमारे, या गले में दर्द होता है, तो ये नमक जो है बहुत जल्दी फ़ायदा करता है। आप इसकी चाय बनाकर पियेंगे तो बहुत फ़ायदा करेगा। तो अब ये थोड़ी सी उबल गई है। अब देखिए मैं इसमें क्या सीक्रेट डालती हूँ। मैं इसमें डालूंगी, अब ये थोड़ी सी उबल चुकी है, अभी मेरे को इसे और उबालना है, तो मैं इसमें क्या डालूंगी, ये है अजवाइन। अगर आपके घर में अगर इसका अजवाइन का प्लांट लगा हो, मेरे घर में तो लगा हुआ था, लेकिन अब तो उसमें वो चूहे खा गए हैं उसको, तो वो है नहीं मेरे पास। अगर आप अजवाइन के पत्ते आपको मिल जाते हैं ना, आपके घर में प्लांट लग रहा है, या आप लगा भी सकते हैं अपने घर में, तो वो अजवाइन का पेड़ बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। तो आप इसमें क्या करें, इसमें डाल दें बस इतनी आधी चम्मच से थोड़ी सी कम, ये देखिए इतनी अजवाइन डाल दें। ये एक सीक्रेट है, ये और नमक। अब आप कहेंगे कि आपने तो सारे मसाले डाल दिए, सब कुछ डाल दिया आपने, तो इसकी सब्ज़ी बना दी, तो ऐसा कुछ नहीं है फ्रेंड। हमारे जो किचन में जो मसाले होते हैं वो ज़रूरी नहीं कि हमारी सब्ज़ी के इसके ही काम आते हैं, वो हमारी कुछ बीमारियों को भी दूर करते हैं। ठीक है फ्रेंड, तो मैं आज आपको ये बता रही हूँ। तो अब ये उबल रही है अच्छे से, अभी मैंने इसमें अजवाइन डाल दिया, तो इसको अच्छे से उबाल लेंगे। और मैंने ये भी डाल दिया, और देखो मेरी चाय में खुशबू भी कितनी अच्छी आ रही है। और यकीन मानिए फ्रेंड, आप इसको यूज़ करके एक बार ज़रूर देखिएगा। आपके घर में किसी को भी जुकाम या खांसी कुछ भी हो रही हो, तो आप इसको एक बार ज़रूर यूज़ करके देखिएगा। ठीक है फ्रेंड, मेरे कहने से आपको आराम मिलता है। तो और ये जो मसाला ये ज़्यादा यूज़ नहीं करना, बस थोड़ा सा ही करना है। ठीक है, तो अब ये मेरी चाय हो चुकी है, थोड़ी सी उबल रही है। मुझे क्या होता है, मैं अपने बच्चों को कभी भी जुकाम में या खांसी में कभी भी डॉक्टर से दवाई नहीं लाती हूँ, कभी भी नहीं लाती। मैं क्या करती हूँ, यही मैंने अपनी पिछली वीडियो में खांसी की भी दवाई आपको बताई थी, तो मैं यही चीज़ें अपने बच्चों को देती हूँ, और मैं खुद भी उन्हीं को लेती हूँ। क्योंकि जुकाम के अंदर कभी भी हमें दवाई नहीं खानी चाहिए। उससे क्या होता है, दवाई खाने से जो हमारा जुकाम बहता है ना, वो अंदर रुक जाता है, और उससे बहुत सारी बीमारियाँ होती हैं। सबसे पहले तो ये होती है कि उससे बाल सफ़ेद हो जाते हैं बच्चों के, क्योंकि वो जो जुकाम है दवाई खा लेते हैं, वो अंदर का अंदर रह जाता है, निकल नहीं पाता, तो क्या होता है उससे बच्चों के बाल सफ़ेद हो जाते हैं।
और सर में उनके यहाँ पे जुकाम बैठ जाता है तो उनके दर्द रहने लगता है। तो इसलिए इसे आप चाय को पियेंगे तो इसमें 2 दिन में ही अगर आप सुबह को पियेंगे तो आपको शाम को देखेंगे कितना रिलीफ आपको मिला इससे। ठीक है फ्रेंड, तो ये देखिए अब ये मेरी चाय उबल चुकी है। देखिए मैं आपको दिखाती हूँ, ये देखिए अब ये कितनी हुई है, आधे से भी कम हो चुकी है। आप मेरे बर्तनों पर, क्रॉकरी पर ध्यान मत देना फ्रेंड, सिर्फ आप मेरी इसी पे ध्यान देना। तो इसका हैंडल टूट चुका है तो आप प्लीज़ इस पर ध्यान मत दीजिए, सिर्फ मेरी रेमेडी पर ध्यान दीजिए। तो अब ये इतना हो चुका है, आधे से भी कम। ये वाला गिलास हमने इतना चढ़ाया था ना पानी, ये हमने इतना चढ़ाया था। ठीक है, अब ये इतना हो चुका है, आधे से भी कम हो चुका है, आधे से भी आधा। ठीक है, अब ये इसमें हम डाल देंगे अपना दूध, ये डाल देंगे। अब हम इसको उबाल लेंगे अच्छे से। ठीक है फ्रेंड, और ये आज मेरी तबीयत खुद ख़राब है तो मैंने इसलिए ये अपने लिए बनाई थी। मैं हमेशा यही पीती हूँ, मुझे कुछ भी परेशानी होती है तो मैं हमेशा यही बना के पी लेती हूँ और मुझे बहुत जल्दी आराम हो जाता है इससे। मैं कोई दवाई वगैरह जुकाम में कुछ नहीं खाती हूँ, मैं सिर्फ यही चाय बना के पीती हूँ और अपने बच्चों को पिलाती हूँ। और ये सौंठ आप ये इसको बिल्कुल भी इसके अंदर मत डालिए। ठीक है, इसके अंदर बिल्कुल, एक तो पता है क्या होता है, मैं आपको बताऊँ, जो ये सौंठ होती है काफ़ी पुरानी हो जाती है तो इसमें कीड़े भी हो जाते हैं। ठीक है, तो लेडीज़ ध्यान नहीं देती हैं तो क्या होता है, वो अगर आप इस मसाले में डाल देंगे, सौंठ को बना के रख देंगे तो क्या होगा, ये कुछ लोग होते हैं काफ़ी सारा बना के रख लेते हैं तो क्या होता है, इसमें सौंठ में कीड़े पड़ जाएंगे और इसमें भी पड़ जाएंगे। ठीक है, तो आप इसको बिल्कुल भी मिला के ना रखिए। उसकी जगह आप क्या करें, उसकी जगह आप अदरक लें। अदरक हमें किसी भी मौसम में मिल जाती है, आप कभी भी अदरक ले सकते हैं, कभी भी मिल जाती है अदरक, तो आप अदरक का ही इस्तेमाल करें और ये बहुत अच्छी होती है अदरक। तो ये हो गई है मेरी चाय, हो चुकी है बन के तैयार। और अब मैं इसको लूँगी छान। ये देखिए अब मैं यही वाली चाय पीऊँगी। और देखिए फ्रेंड, आप अगर किसी को पिलाएंगे, या ऐसा नहीं है कि बीमारी में ले सकते हैं, जैसे आप वैसे भी इसको मसाले को डाल के जो है आप ये चाय पियेंगे या अपने मेहमानों को पिलाएंगे तो वो आपकी जो चाय की तारीफ़ है बाहर जाकर भी करेंगे और कहेंगे कि भाई उनके घर की चाय बहुत अच्छी थी, उन्होंने बहुत अच्छी बनाई। तो ये देखिए अब ये हो गई मेरी चाय तैयार। ये देखिए मैं आपको दिखाती हूँ, ये देखिए ये मेरी बन चुकी है। देखो मैंने कितना पानी चढ़ाया था और ये आधे से भी आधा कप बनी है, बस हमें इतनी ही बनानी है। अगर आप बच्चों को दे रहे हैं तो आप इससे भी कम दें, थोड़ी सी दें। ठीक है फ्रेंड, तो मैंने आपको आज ये जो जुकाम के लिए, खांसी के लिए और अपने बुखार वगैरह के लिए, फीवर वगैरह के लिए ये जो दवाई बताई है, चाय बताई है, चाय से ही, तो आप इसको ज़रूर यूज़ करके देखना। एक बार तो मेरे कहने से करके देखना, बाकी और मुझे कमेंट में ज़रूर बताना कि आपको ये मेरी चाय का मसाला कैसा लगा और ये मेरी बनाई हुई चाय आपको कैसी लगी। अगर आपको थोड़ी सी अच्छी लगी हो, मेरी वीडियो अच्छी लगी हो, तो फ्रेंड मेरी वीडियो को करें लाइक। और फ्रेंड मुझे प्लीज़ कमेंट में बता दिया करें कि आपको क्या चीज़ अच्छी लग रही है, क्या नहीं लग रही है, तो उससे हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है। फ्रेंड हमें एक वीडियो बनाने में बहुत मेहनत करनी पड़ती है, तो फ्रेंड हमें थोड़ा प्रोत्साहन दीजिए जिससे हम लोग आगे बढ़ सकें। ठीक है फ्रेंड, तो अब मैं वीडियो को करती हूँ यहीं पे एंड। तो मेरी वीडियो को आप करें लाइक, शेयर करें, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें और मेरे चैनल को करें सब्सक्राइब। तो फ्रेंड मैं मिलती हूँ आपसे अगली किसी अच्छी सी वीडियो में, अच्छी सी कोई रेमेडी लेकर। तब तक के लिए राधे राधे।